and why cell divides, what is the purpose, why cell wants to divides and what is the purpose cell divides. You know, every species want to survive. Every species in this world, you are the species, I am the species. Species means similar living organism. Cat is a species, house fly is a species. Okay? And every species wants to survive in this world from generation to generation. From generation to generation. That's why when cell reaches, adult cell reaches at maximum size and it is able to reproduce, it divides and increase its number. This is with the help of division. And this division is called cell division. Again, I'm repeating, I define cell today. And I explain you why cell wants to divide. Because every species want to survive, want to grow. Okay, want to increase their number. That's why cell divides, with the help of cell division. Now I'm telling you types of cell division. We have three types of cell division: mitosis, meiosis, meiosis. In your syllabus, in your book, mitosis and meiosis is present. Mitosis is not a part of your syllabus, but for your convenience, I am telling you, okay, mitosis. Mitosis is very simplest type of cell division. Very simplest, because in this type of cell division, cell directly divides. Nucleus and cytoplasm directly divided into parts. You remember in class 7, you have done the division, binary fission, you have done fragmentation, you have done in class 7. Do you remember? So that's why it is a very, very simplest type of cell division. Okay, so I hope you know very well about the cell division. Okay, this is a mitosis cell division. Now I'm moving towards definition of mitosis. Abhiya, बेटा, आर यू लिस्निंग माय वॉइस? अनम्यूट करो जरा मुझे वहां से. अभिया, आर यू लिस्निंग? हाँ बेटा, अभिया आपको मेरी आवाज आ रही है बेटा? यस मिस. हाँ बेटा, बस ये मुझे, अच्छा मैं आपसे ये कह रही थी कि ए माइटोसिस आई डिफाइंड. You listen? Yes, sir. Okay, but because I was just want to confirm that you are, the students are listening my voice or not, na? That's right. Thank you, beta. Thank you so much. Okay. Okay, now I'm moving towards beta mitosis and meiosis. But before starting mitosis and meiosis, these are the two types of cell division. First, you understand difference between both of them. If you will understand the difference between both of them, then you will understand what is this division. Mitosis is a type of cell division of asexual reproduction, asexual reproduction. Okay, asexual. Because we have two types of reproduction, asexual and sexual. I know you know very well. Mitosis is an asexual type of cell division. Okay, and meiosis is a process of sexual reproduction. Asexual or sexual. Okay, this is the one difference. Second, in the result of mitosis, always when the parent cell, jo cell divide hota hai na beta, usko hum parent cell kehte hain. Okay, parent cell divide into two daughter cell, and in meiosis, parent cell divide into four daughter cell. Ye aapne yaad rakhne hai differences. Theek hai, tab main aapko samjhaungi to aapko acha samajh mein aayega. Second thing, in mitosis, number of chromosomes remain same. नंबर ऑफ क्रोमोसोम में कोई चेंज नहीं आता. ओके, बट इन द रिजल्ट ऑफ मियोसिस, व्हेन द डॉटर सेल्स फॉर्म, द नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स बिकम्स हाफ. व्हाई?
then it's a very big reason. Na? When I will explain you meiosis, I will tell you. Okay, these are the difference. Mitosis, asexual reproduction, and two daughter cells, one thing in the same number of chromosomes. Meiosis, the cell division of sexual type of reproduction. Four daughter cells, one thing is number of chromosomes, half. Okay, beta? These are the main differences. Now, I'm moving towards the mitosis. Mitosis, you open your book, page number 35. Come at the end of the page, second last paragraph. Second last paragraph, you come. Mitosis in this type of cell division. Mitosis. In this type of cell division, the parent cell divides into two daughter cells in a way that the number of chromosomes in the daughter cells remain same in the parent cell. I have told you already, when in the result of mitosis, cell divides, it divides, parent cell divides into two daughter cells. In a way, number of chromosomes are same, remains the same as the parent cell. Like if we are human being, I have 46 number of chromosomes. I have 26 number of chromosomes. Okay, beta. But when in the result of mitosis, the new cell will form, each cell will have 46 number of chromosomes. But most important thing, mitosis, actually mitosis is responsible for the growth and development of the body. And meiosis is responsible for the formation of gametes. Ye bhi ek bahut main difference hai. Mitosis is responsible for the growth and development of the body, of the living body. And it starts after zygote formation. Do you remember? Day one, I have told you embryology. Progressive developmental changes in zygote, in the embryo. Means after zygote formation, the changes which occur into the embryo, this is called embryology. So means when zygote is formed, the mitosis starts. Okay? But meiosis is very special type of cell division. It is only responsible for the formation of male and female gametes. Now, I hope you all of them have understood what is mitosis. It's a type of cell division responsible for your body growth. Okay? These are the phases. Four phases. You know, when cell divides, ये ऐसा नहीं होता बस सेल डिवाइड हुआ फटाफट ये तो नहीं होता ना इफ ही कट द नेल्स सेकंड में दोबारा नया आ जाएगा नो इट टेक्स टाइम तो मींस एवरी सेल पासेस डिफरेंट स्टेजेस एंड इट्स डिवाइडेड इनटू टू सेल्स तो इट टेक्स टाइम इफ एनी पर्सन फेस्ड एनी एक्सीडेंट तो मींस अगर उसकी बोन टूट गई है तो मींस इट इज नॉट पॉसिबल कि इट विल जॉइन इन अ सेकंड नो इट विल टेक टाइम टू और थ्री मंथ्स Like that, mitosis, each cell having some time, having some stages, after passing these stages, it divides one parent cell, adult cell. मैंने कहा ना जो cell mature होता है, जो adult होता है, जो complete होता है, सिर्फ वही divide होता है. टूटे फूटे cell divide नहीं होते, okay? So means mitosis. In a mitosis, parent cell passes four stages. You are seeing on the slide. On the screen of computer, the name of the phases, prophase, metaphase, anaphase, telophase. But before starting these phases, I want to explain you some terms, some explanation and understanding of the terms. जब आपको terms समझ में आ जाएंगी, तो आपको phases automatically समझ में आएंगी. Otherwise, आपको समझ में नहीं आएंगी. Okay? So now, okay. Again, you see on your computer screen, I am showing you the structure of chromosome. You know na chromosome, beta? Chromosome, where they are present? They are present in the nucleus of every living organism. Hamari body mein 46 hai. Kahin pe 23 hai. Frog mein 48 hai. Okay, then? So, means you see the structure of chromosome and observe my cursor. This is centromere. This is centromere. From there, they are joined together. Okay, and these are the chromatids. जो एक है, this is the मैं घुमा रही हूँ. This is the one chromatids. Chromatids. Are you seeing the name? And this is the second one chromatids. One is smaller in size. Second one is length in size. ये सब सबकी body में होता है. ये कोई नई बात नहीं है. Okay,
centromere, and these both chromatids are joined with the centromere, and we have 46 in our body. We have 46 in our body. You see the next diagram. You are seeing the word sister chromatids. The chromatids which are present on the one chromosome, they are sister. But you are seeing the non-sister. If the different chromatids of different chromosome, they are called non-sister chromatids. Okay, and this is the structure: centromeres, sister chromatids, and non-sister chromatids. Okay, remember, you have to remember. But when cell starts to divide beta, it passes two stages. Are you listening my voice now? When cell divides, means beta, first you are seeing this is the complete cell. You see my cursor. This is the nucleus. This is the cell. They are the cytoplasm here. Okay. When cell starts to divide, first nucleus divide. पहले क्या divide होता है बेटा? Nucleus divide होता है. उसके बाद cytoplasm divide होता है इस side वाला. Okay बेटा? तो means when first nucleus divide, this is called karyokinesis. This is called karyokinesis. This is called karyokinesis. This process is called karyokinesis. Okay, first nucleus will divide. Karyokinesis and cytokinesis. Okay, it's very very important. Okay, beta. So when cell start to divide, it is called karyokinesis and cytokinesis. आपको याद रखना है, ठीक है? So means these are the stages. But before starting the stages, I have told you there are four stages: prophase, metaphase, anaphase, telophase. Okay. But when cell starts to divide, first karyokinesis occurs, then cytokinesis occurs. Okay, done. And I have explained you. And I have explained you the structure of chromosomes already. Okay. Okay. Now I am starting the first stage, prophase. Okay. Now for the prophase, you see on your computer screen, are you seeing this structure? See the diagram on the computer screen, but in your book page number 36 you can open prophase according to this content, because you have to learn from your content, from your book. You have to write answers from your book. That's why you have to see in your book. Prophase is the first stage. During early prophase, chromatin network. I have discussed what is chromatin network. Chromatin network, it's the material chromosome in the starting in the form of network, na, in the like thread. Like thread, okay. This is called chromatin network. Okay, when the prophase start, they become condensed and visible like a chromosome. In the starting, they become visible. नहीं होते. They are looking like, अगर आपने book में देखे first picture नजर आ रही होगी आपको early phase में chromatin network. Okay, they are looking like a thread. जिसमें धागे उलझे हुए होते हैं. इस तरीके से जो है ना ये उलझे हुए धागों की तरह होते हैं. Okay. After that, after some time, they become visible and thick and visible. Okay. अच्छा बेटा, थोड़ी उर्दू बोलती हूँ मैं. ओके बेटा, जब हम प्रोफेज स्टार्ट करते हैं ना, तो स्टार्टिंग में जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो एक उलझे हुए धागों की तरह होते हैं. उसके बाद वो थोड़े से विजिबल, आपको पिक्चर नजर आ रही होगी प्रोफेज की अपने स्क्रीन के ऊपर, ठीक है? तो उसमें आप देखें, अगर आपको स्क्रीन नजर नहीं आ रही है तो आप बुक में भी देख सकते हैं. दीज क्रोमोसोम बिकम विजिबल. ये क्रोमोसोम्स होते हैं बेटा, ये विजिबल हो जाते हैं. ओके, और क्रोमोसोम्स की तरह नजर आने लगते हैं. ओके, आफ्टर दैट क्या होता है कि जो आफ्टर दैट क्या होता है आपके पास कि जो क्रोमोसोम्स होते हैं, यहाँ पर जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है, मैंने कहा ना पहले कैरियोकाइनेसिस हो रही है, न्यूक्लियस डिवाइड हो रहा है. न्यूक्लियस में क्या होगी? न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होगी. दिस इज न्यूक्लियर मेम्ब्रेन. दिस इज न्यूक्लियर मेम्ब्रेन.
इट स्टार्ट टू डिसअपीयर, ये गायब होनी शुरू हो जाती है. ओके एंड एट द सेम टाइम सेंट्रोमियर, आई हैव टोल्ड यू सेंट्रोमियर, दिस इज सेंट्रोमियर, दिस इज सेंट्रोमियर, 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 ठीक है ना. जो सेंट्रोमियर है यहाँ से जो है ये क्रोमोसोम्स ब्रेक होना शुरू हो जाते हैं. ठीक है, क्या हो जाते हैं, ये ब्रेक होना शुरू हो जाते हैं. सही है, यहाँ से ब्रेक होना शुरू होते हैं. ठीक है, यहाँ से सेंट्रोमियर से डिवाइड होते हैं ना, यहाँ पर सॉरी ये डिवाइड नहीं होते, उस वक्त सेंट्रोमियर होता है ना खाली, ये डिवाइड होना शुरू हो जाता है, ये सेंट्रोमियर दो हिस्सों में टूटना शुरू हो जाता है. ठीक है, इट स्टार्ट्स टू ब्रेक. सही है, और फिर जो सराउंडिंग में, यहाँ पर आप देखें, यू सी माय कर्सर ऑन योर स्क्रीन, दिस इज सेंट्रियोल्स. आपने क्लास 8 में सेल ऑर्गेनिज्म पढ़े हैं ना, सेंट्रियोल्स. ओके, जो सेंट्रियोल्स होते हैं बेटा, आपको नजर आ रहे होंगे दोनों पोल्स के ऊपर, ये हर एनिमल सेल में होते हैं. ठीक है ना, ये सेल डिवीजन में काम करते हैं. ठीक है, ये ओपन हो जाते हैं, यू आर सीइंग ये सेंट्रियोल, दिस इज सेंट्रियोल. ओके, और ये जहां से फिर ये स्पिंडल फाइबर निकलते हैं इसके. ठीक है, चाहिए इतना काम हो जाता है. उसके बाद क्या होता है हमारे पास, कि स्पिंडल फाइबर जो है वो अपीयर होना शुरू हो जाते हैं. अगेन आई एम रिपीटिंग प्रोफेज, प्रोफेज में क्या क्या हो रहा है, जो क्रोमेटिन नेटवर्क है वो विजिबल हो रहा है, क्रोमोसोम्स जो आपको नजर आ रहे होंगे ये विजिबल हो जाते हैं. ठीक है, और फिर क्या होता है कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन रिसेप्टर होना शुरू हो जाती है. सही है, और सेंट्रियोल्स के अंदर से, ये सेंट्रियोल है बेटा, एक सेंट्रियोल ये रहा और एक, इसमें से स्पिंडल फाइबर निकलना शुरू हो जाता है. सही है, डन, ये होता है प्रोफेज में. आफ्टर दैट मेटाफेज, देखिए मैंने आपसे कहा था ना स्टार्टिंग में, ये बहुत समझने वाला टॉपिक है, बहुत समझने वाला टॉपिक है. ठीक है, नाउ मेटा, मेटा मींस मिड, दरमियान. आप इस तरह याद रख सकते हैं, प्रो मींस स्टार्ट, मेटा मींस मिड, दरमियान वाला स्टेज है. मेटा मींस मिड, ओके, मिडिल पार्ट. मेटाफेज में क्या होगा, ओनली यू कैन इजीली ऑब्जर्व द डायग्राम ऑन योर कंप्यूटर स्क्रीन, क्रोमोसोम अरेंज इन द बिटवीन ऑफ द सेल. आप देख रहे हैं मेरा कर्सर घूम रहा है यहाँ पर. मेटा का मतलब ही क्या होता है, मिड, दरमियान. ओके, दे अरेंज ऑन अ इक्वेटर, इस जगह इसको हम इक्वेटर कहते हैं, और ये दरमियान में सेल के आके अरेंज हो जाते हैं. आपको सेंट्रियोल्स भी नजर आ रहे होंगे, स्पिंडल फाइबर भी नजर, इसमें सिर्फ इतना होता है, क्रोमोसोम्स अटैच. अभी लिखा ना काइनेटोकोर्स, घबराए नहीं, काइनेटोकोर्स, इन्होंने एक वर्डिंग दे दी, काइनेटोकोर मींस सेंट्रोमियर्स, बताया था कि आप घबराए ना, काइनेटोकोर और सेंट्रोमियर आर द सेम चीज. ये देखिए यहाँ, ये सेंट्रोमियर, सेंट्रोमियर से अटैच हो जाते हैं, दरमियान में आके अरेंज हो, बस इतना होता है, कुछ नहीं होता. ठीक है, आपने बुक में भी देख सकते हैं यही लिखा है. नाउ वी आर मूविंग टूवर्ड्स द एनाफेज. एना मींस, हम कल डिस्कस कर चुके हैं, अप, याद है ना, मैं आपको पढ़ाई थी एनाटॉमी, पढ़ाई थी मैंने आपको. एना मींस अप, टू मींस कट, मगर यहाँ पे खाली एना का वर्ड है. एना मींस अप, ऊपर की तरफ. तो आप ऑब्जर्व डायग्राम को देखिए, आप जो क्रोमोसोम है देखिए यहाँ पे, दे आर ब्रेकिंग, ये ब्रेक हो गए, आप देखिए सेंट्रोमियर से ब्रेक हो गए क्रोमोसोम, क्रोमेटिड्स, एंड दे आर मूविंग टूवर्ड्स दी अपवर्ड, ऊपर की तरफ जा रहे हैं. एना मींस अप, ये वापस ऊपर की तरफ जा रहे हैं. समझ में आई बात, एना मींस अप, ऊपर वाला फेज, ऊपर जाने वाला फेज. ये क्रोमोसोम्स टूट गए सेंट्रोमियर से, क्रोमेटिड्स टूट गए. अगेन मैं आपको दोबारा लेके जा रही हूँ, पीछे पीछे आइए, ये देखिए यहाँ पे ये अरेंज हुए, दे आर अरेंज ऑन द इक्वेटर. अब यहाँ से देखिए टूट गए, ब्रेक हुए, यहाँ ये क्रोमेटिड, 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 ये. अब नेक्स्ट डायग्राम को और से देखिए, दे ब्रेक फ्रॉम द सेंट्रोमियर. देखिए एना मींस अप, ये ऊपर की तरफ जा रहे हैं. ठीक है ना, एना मींस अप, दे आर ब्रेकिंग, दे आर गोइंग ऑन अप, अपर साइड पे जा रहे हैं. ठीक है, दिस इज सिस्टर्स क्रोमेटिड्स, वी हैव डिस्कस सिस्टर क्रोमेटिड्स आर पुल्ड अपार्ट, पुल मींस ऊपर की तरफ पुल हो रहे हैं, टू अपोजिट पोल्स. अपोजिट पोल्स कौन से है इसके, एक ये पोल है और एक ये. हैव यू गॉट इट माय पॉइंट, प्रोफेज, प्रोफेज स्टार्टिंग, मेटाफेज दरमियान में जमा हो गए, एनाफेज ऊपर की तरफ जा रहे हैं. ओके डन, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज. ओके, नाउ द नेक्स्ट इज टेलोफेज. टेलोफेज मींस फॉर्मेशन ऑफ टू डॉटर सेल्स. यू सी माय कर्सर, देयर आर टू सेल्स, दीज आर टू डॉटर सेल्स. हाउ हाउ दे आर फॉर्म्ड, सिस्टर क्रोमेटिड्स एट अपोजिट पोल, अपोजिट पोल पे चले गए सिस्टर क्रोमेटिड्स,
स्पिंडल फाइबर्स डिसअपीयर होगा। देखिए आपको यहाँ पे कोई स्पिंडल फाइबर नजर नहीं आ रहा ना बेटा, वो सब सुकड़ के वापस, जैसे मैजिक होता है ना, मैजिक मैजिक देखा है, मैग्नेट का, मैग्नेट से आपको चीज जब घसीटते हैं तो वो वापस जो रेज होती है वो खींचती है मैग्नेट की तरफ, वो चीज को खींचती है अपनी तरफ। इस तरह स्पिंडल फाइबर्स जो है वो लाइक अ मैग्नेट रेज है, वो ये जो सेंट्रियोल्स है लाइक अ मैग्नेट है कि वापस जादू की डिबिया में बंद हो जाती है रेज, ऐसे बंद हो जाती है इसके अंदर वापस। ठीक है, न्यूक्लियर एनवेलप फॉर्म अराउंड ईच सेट ऑफ सिस्टर, दोबारा से न्यूक्लियर देखेंगे, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन दोबारा बननी शुरू हो जाती है। देखेंगे आपको डॉट डॉट नजर आ रहे हैं, ये डॉट डॉट दोनों तरफ, दे आर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अगेन अराइज। ओके, न्यूक्लियोलस अपर एपियर, न्यूक्लियोलस जो है जो उसमें बनना शुरू हो जाता है। साइटोकाइनेसिस, साइटोकाइनेसिस आई हैव टोल्ड यू, साइटोकाइनेसिस डिवीजन ऑफ साइटोप्लाज्म। अब आपको बताती हूँ कि साइटोकाइनेसिस कहाँ आई, देखें आप कंप्यूटर पे मेरा कर्सर देखें, दिस इज साइटो, अब देखिए साइटोप्लाज्म है सराउंडिंग में, ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, ये आफ्टर दैट ये साइटोप्लाज्म, ये देखिए डिवाइड हो रहा है ये यहाँ से, ये इट इज डिवाइडिंग, नजर आ रहा है मेरा कर्सर जहाँ घूम रहा है, ये दिस इज मूविंग हियर ना, ओके दिस इज द डिवीजन ऑफ साइटोप्लाज्म, दिस इज कॉल्ड साइटोकाइनेसिस। ठीक है, कैरियोकाइनेसिस भी हुई, साइटोकाइनेसिस भी हुई। ठीक है, एंड क्रोमोसोम्स अपीयर एज क्रोमेटिन, देखिए दोबारा दे आर लुकिंग लाइक क्रोमेटिन नेटवर्क, जो आपको स्टार्टिंग में मैंने कहा था ना, व्हेन एन अडल्ट सेल स्टार्ट टू डिवाइड इट इज लुकिंग लाइक अ क्रोमेटिन नेटवर्क, उसके बाद ये सुलझना शुरू होता है, आप देखिए वही स्टेज आ गया। अब नाउ एट दैट टाइम आपके पास यस, अब डॉटर सेल्स बन गए, कौन से, ये देखो दो डॉटर सेल्स, दो डॉटर सेल आपको नजर आ रहे हैं स्क्रीन पर, ये है दिस, अब एक सेल से दो डॉटर सेल्स बन गए। ओके बेटा, हैव द सेम नंबर ऑफ क्रोमोसोम एज ईच अदर एंड एज द पेरेंट सेल, इनमें उतने नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होंगे जो इनके मदर सेल में, जो इनके मदर सेल में आइडेंटिकल टू ईच अदर, बिल्कुल सेम होंगे बट स्मॉलर देन पेरेंट सेल, He must grow in size to become mature. अभी थोड़ी देर रेस्ट में रहेंगे, ठीक है, इसको हम इंटरफेज कहते हैं, रेस्ट में रहेंगे और फिर दोबारा ये भी जब मेच्योर हो जाएंगे, दे आर एबल टू डिवाइड, दे विल डिवाइड। ओके डन, दिस दीज आर योर फोर फेजेस, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज एंड टेलोफेज। ओके नाउ आई एम मूविंग फर्दर। ओके, फॉर्मिंग ऑफ डॉटर सेल, ओके यू कैन सी माइटोसिस, आपको सेल नजर आ रहा है, डिवीजन हुई, कैरियोकाइनेसिस, साइटोकाइनेसिस, टू डॉटर सेल्स बन गए। ओके नाउ इम्पोर्टेंस, अब मैं आपको आई विल जस्ट शेयरिंग यू वेरी शॉर्ट, मींस यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन इन स्टार्टिंग आई हैव टोल्ड यू दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ग्रोथ ऑफ आवर ऑर्गेनिज्म, रिपेयर ऑफ वाउंड्स, रिपेयर ऑफ वाउंड्स, ओके, एंड इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर आवर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ओके ओके नाउ वी आर मूविंग फर्दर बेटा, द सेकंड वाज मियोसिस। ओके आई एम, मियोसिस इज अ स्पेशल टाइप ऑफ सेल डिवीजन, आई हैव टोल्ड यू ऑलरेडी। ओके एंड इनमें जो सेल होता है जो है वो उसकी जो कॉपीज बनती है वो कोई डिफरेंट होती है, ठीक है, और वन सेल जो है वो फोर डॉटर सेल में डिवाइड होता है, बट वेयर इट अकर्स I have told you involving for the sexual, इसको बड़ा हाई लेवल में लेके जा रही हूँ आपके लिए, okay? For sexual reproduction, okay? It always occur in reproductive cells. I have told you in the starting, ठीक है? And for the in the lower plant meiosis after fertilization zygote, okay? Okay. In higher plant, मैं आपको पहले बता चुकी हूँ ये it is very very important for sexual reproduction, okay? It's very very important. After that, okay. Meiosis बेटा इज अ वेरी स्पेशल टाइप ऑफ सेल, इट इज वेरी वेरी कॉम्प्लिकेटेड, तो मैं आपको इसकी स्टेजेस नहीं बताऊंगी, ओके, बट इट इज कम्पोज्ड ऑफ टू स्टेजेस, मियोसिस वन एंड मियोसिस टू। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में अगर मुझे टाइम मिला मैं आपको रिव्यू कर दूंगी दोबारा इस वाले टॉपिक को, बट यू जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट इज दिस टाइप ऑफ सेल डिवीजन। दिस सेल डिवीजन इज ऑल्सो कॉल्ड रिडक्शन सेल डिवीजन, क्यों, इसमें क्या होता है, नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स क्या होते हैं बेटा, हाफ हो जाते हैं, देखिए फोर डॉटर सेल्स प्रोड्यूस्ड मोनो डिप्लॉइड, आपको वन एन लिखा हुआ नजर आ रहा है, This is haploid. आप यहाँ phases देख लीजिए, देखिए prophase one, metaphase one, anaphase one, telophase one. ठीक है? You can see meiosis two, prophase two, metaphase two. These are the stages. Okay? Inshallah Taala. But I hope you understood about the mitosis. आपको अभी आज समझने वाली क्लास थी ना वो आपकी mitosis की थी. I hope you understood about the mitosis. Okay?
Now, okay. Define mitosis and explain its phases with diagram, page number 35 to. हाँ बेटा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है? इन क्वेश्चंस का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ओके? पेज नंबर भी लिख दिया है, राइट सीरीज सिग्निफिकेंस ऑफ माइटोसिस, पेज नंबर 37 पे दिया हुआ है. डिफाइन मियोसिस, राइट इट्स नेम एंड फेजेस. सिर्फ मियोसिस को हाई डिफाइन करना, उसकी फेजेस की सिर्फ नेम्स लिखना और उसकी सिर्फ तीन सिग्निफिकेंस देना, ये पेज नंबर 37 और 39 पर दिया हुआ है, ओके? फेयर कॉपीज में क्वेश्चन लिख के तरीके से काम करना और डायग्राम भी ड्रॉ करना. माइटोसिस की डायग्राम कहा है मैंने आपको, ठीक है? मियोसिस की डायग्राम मैंने आपको नहीं कहा अभी, क्योंकि उसको मैंने डिटेल में बताया ही नहीं है आपको, सही है, ठीक है? मगर माइटोसिस को अच्छा सा कवर कीजिएगा, मियोसिस को हाई डिफाइन कर दीजिएगा.